वेलकम टू यूट्यूब माय चैनल में स्वागत है दोस्तों। आज हमारे पास आई है KTM 200, जिसमें दोस्तों सेल्फ की प्रॉब्लम है। सेल्फ की प्रॉब्लम तो है दोस्तों, मगर सेल्फ में इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम है कि कस्टमर इसकी वजह से इतना परेशान हो रहा है कि जैसे गाड़ी स्टार्ट करता है ना तो पूरा मोहल्ला जान जाता है कि उसकी लौंडे की गाड़ी स्टार्ट हो रही है। लोग वहाँ खिड़कियों से जानते हैं कि इस गाड़ी में क्या आवाज़ आ रही है। तो ये फाइनली हमारे पास इस काम के लिए आई है दोस्तों, तो हम आपको दिखाते हैं वीडियो के माध्यम से इसमें क्या परेशानी है, क्या काम है। बाकी फाइनली भाई से भी बात कराते हैं जिसकी गाड़ी है। चलो दोस्तों चलते हैं वीडियो की तरफ, आपको वीडियो के माध्यम से पूरी जानकारी देते हैं। दोस्तों हमारी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करिए, पहली बार है तो सब्सक्राइब करिए। तो चलते हैं वीडियो की तरफ, आपको वीडियो के माध्यम से। तो ये फाइनली दोस्तों ये हमारी गाड़ी है जिसमें ये प्रॉब्लम है। ये हमारी KTM 200, ये देखिए दोस्तों 200 है KTM 200, जिसमें जो आवाज़ आ रही है। तो बाकी हम भैया से भी बात कराते हैं आपको इसमें क्या प्रॉब्लम हो रही है, क्या परेशानी भैया से। भैया क्या तो भाई जैसे मैं फाइनली परेशान हूँ इस गाड़ी से। अगर मैं गाड़ी ऑन करता हूँ तो आधा महल्ला नहीं, पीछे का महल्ला भी उठ के आ जाता है कि भाई की गाड़ी स्टार्ट हो रही है। तो किसी ने मेरे को एड्रेस बताया कि मेरे उस्ताद जी के पास आने के लिए, तो मैं उस्ताद जी के पास आया हूँ फाइनली गाड़ी सही करवाने। इस गाड़ी के सेल्फ की आवाज़ देखिए कि आधा मोहल्ला उठ जाता है। तो गाइस देखो, तो इस बार आपको मैं आवाज़ सुनाता हूँ। फाइनली मैं आपको आवाज़ सुनाता हूँ दोस्तों, इसमें क्या आवाज़ आ रही है देखिए आपको। तो हम आपको गाड़ी की आवाज़ सुनाते हैं दोस्तों, इसमें क्या आवाज़ आ रही थी देखिए हमारी। दोस्तों इसमें देखना कैसी आवाज़ आ रही है, जैसे आवाज़ आ रही है। अरे भाई तो फाइनली इसकी भाई की यही परेशानी है जो हमारे पास ये फाइनल इसी काम के लिए दोस्तों ये आई है। हम आपको खोलते हैं, इसमें भाई प्रोसेस पूरा दिखाएंगे इसमें क्या परेशानी थी जो इस गाड़ी में ऐसी आवाज़ आ रही है। हम खोलते हैं, आपको दिखाते हैं दोस्तों। तो दोस्तों हमें सेल्फ की मोटर खोलनी है। सेल्फ की मोटर में जो प्रॉब्लम होती है ये जब की वजह से ऐसे आवाज़ आती है। तो हम इसको खोलते हैं, आपको दिखाते हैं। ये पहले हमें 10 नंबर के 2 बोल्ट खोलने हैं। खोलो टेस्ट। एक हमें सेल्फ की तार खोल लेनी होती है, सेल्फ की तार निकाल ली। और उस साइड से जाके हमें 2 पत्ती खोलनी होती है इस मोटर निकालने के लिए। ये पत्ती निकाल दी हमने, वही वाली पाइप हटाएंगे हम। हमें कलश की तार ओपन कर लेनी होती है, ये पत्ती को ऊपर की साइड। और ये हमारा टैंक वाला भी खुलेगा नट। हमारी ओपन, ये हो गई हमारी सेल्फ की तार ओपन। अभी हमें इंजन की हॉर्स हवा वाली पाइप निकालनी होगी। ये मोटर हमारी ओपन हो गई है। तो दोस्तों हमारी सेल्फ की मोटर ये ओपन हो रही है, ये हमने निकाल ली है। जो इसमें परेशानी थी इसी में थी, ये बहुत आवाज़ कर रहा था। घुमाइए बेटा, एक बार घुमाइए जोर से। नहीं अभी आवाज़ नहीं आ रही, मगर फाइनली इसी में से आवाज़ आ रही थी। इसको ओपन कर रहे हैं, फिर आपको दिखाते हैं। 7 की ओटी से दोस्तों में सेल्फ की मोटर खोलनी होती है। ये दोनों हमने पेच ओपन कर लिए हैं, अब ये मोटर ओपन कर रहे हैं दोस्तों। तो दोस्तों हमने फाइनली सारी मोटर ओपन कर ली है। इसमें देखिए कितना डस्ट निकला हुआ है, फाइनली कितना डस्ट है ये देखिए। इसमें देखिए कितने मोटे मोटे डस्ट हो रहे हैं सारे, ये कचरा कितना हो रहा है। तो हम इसको फाइनली खोल लिया है, अब इसको हम क्लीन करते हैं और इसमें आपको बताते हैं कि इसमें क्या परेशानी होती है। तो ये जो हमारा पीतल का बुश लगा हुआ है, ये पीतल का बुश लगा हुआ देखिए दोस्तों। ये बुश में क्या होता है, जब थोड़ा सा गैप आ जाता है तो गैप की वजह से, जैसे डस्ट जाने की वजह से, तो ये साउंड छोड़ता है ये जो डस्ट लगा हुआ है। तो इसी में ये प्रॉब्लम होती है जो हो रही है। हम इसको धो के इसमें इसी के अंदर ग्रीसिंग ऑयलिंग करेंगे, प्रॉब्लम हो रही है। बाकी हम इसको अब इसमें क्या करेंगे, इसको हम ग्रीस ऑयलिंग करके बढ़िया से इसको सही करेंगे। और उसको पहले धो लेते हैं, सारा प्रोसेस कितना गंदा हो रहा है इसको धो के फिर हम आपको फिटिंग करते हैं दोस्तों।
हमने धो के देखो क्लीन कर लिया है सारा, ये सारा प्रोसेस पहले गंदा हो रहा था। और ये देखिए हमने आर्मेचर को भी रेग मार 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 के बिल्कुल सही पे सेट कर लिया, क्योंकि इस पर रेग मार मारना होता है। इस पर रेग मार हम नहीं मारेंगे तो फिर क्या होगा ना, थोड़ा सा इसमें जो कार्बन होते हैं वो आपस में टच कर जाते हैं। इसको क्लीन करने से बढ़िया सेल्फ हमारा चलेगा। बिल्कुल ओके हो गया। अब हम इसको फिट करते हैं। और जो प्रॉब्लम हमारी हो रही थी हमने आपको वीडियो में दिखाया ही था कि इस आर्मेचर में हमारे कार्बन प्लेट के अंदर ये जो बुश होता है पीतल के, बुश में से ही आवाज़ आती है। तो इसमें हम ग्रीस भर देंगे और तेल लगा देंगे दोस्तों। तो ये बिल्कुल हमारी ग्रीस और तेल लग जाएगा। तो जो साउंड हो रहा था ना गो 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 सेल्फ मारने पे, तो फाइनली ये बिल्कुल बंद हो जाएगी। इसी में से घूमता है मोटर तो आवाज़ करता है। तो ये दोस्तों हमने फिट कर लिया है, क्योंकि इसमें कार्बन पकड़ने के लिए ज़रा लंबा प्रोसेस होता है। 4 कार्बन की गाड़ी है ये, तो इसके लिए हमें 2 बंदे या 3 बंदे का हाथ लगता है, तो इसमें ज़्यादा पकड़ने में दिक्कत होती है। तो इसलिए हमने ये वीडियो नहीं दिखा पाए। बाकी हमने ये फिट कर दिया है। अब ये हमारा प्रोसेस पूरा हो चुका है। यहाँ पे हमारा निशान होता है, ये देखो लगा हुआ, ये निशान होता है सेल्फ का। ये निशान के सामने ही निशान फिट कर देना है। देखिए दोस्तों ये निशान है, ये निशान के सामने ही निशान लगा होता है हमारा बना हुआ कम। इसको फिट कर देना होता है बराबर से। सेम प्रोसेस इस प्लेट में भी है, इसके निशान के सामने इसको सामने कर देना है। अब हमारे 2 बोल्ट लगेंगे। तो दोस्तों जैसे हमारी गाड़ी के सेल्फ में कैसी आवाज़ आए, कोई भी गाड़ी हो, जैसे स्प्लेंडर में भी आती है, पैशन प्रो में आती है, एनएस में, पल्सर में गो गो की आवाज़ आने लग जाए, तो आपको दोस्तों घबराने की ज़रूरत नहीं है। आपकी सेल्फ में मोटर के बुश ख़राब हो जाते हैं, जिसमें फाइनली ये आवाज़ आती है। तो इसकी सेल्फ की सर्विस होती है, ये सर्विस ही हमने करी है पूरी प्रोसेस में। इसमें कोई स्पेयर नहीं बदला हमने, सिर्फ धुलाई करी है, क्लीन करा है, ग्रीस शाइलिंग करी है हमने। और ये फाइनली अब मोटर बिल्कुल वैसे ही चलेगी जैसे पहले चल रही थी। तो कोई भी गाड़ी हो, आपको जैसे साउंड ये लगता है तो बस सिर्फ फाइनली यही आवाज़ होती है दोस्तों। तो दोस्तों हमारी फाइनली गाड़ी हो चुकी है। हमने पूरा प्रोसेस इसका फिट कर दिया था और आपको खोलते हुए पूरा दिखाया था आपको इस गाड़ी में कि ये कैसे कैसे खोला जाता है, सेल्फ की मोटर कैसे कैसे निकाली जाती है। तो हमें ये पंप खोलना पड़ता है, इस साइड से पत्ती खोलनी पड़ती है, तार निकालनी पड़ती है, ये इंजन की हाउस पाइप, फिर ये मोटर फाइनली हमारी निकलती है। तो ये पूरी फाइनली फिट हो चुकी है। हम इसको स्टार्ट करते हैं, आपको दिखाते हैं। इसमें भाई स्टार्ट करिए ज़रा। ये देखो ये स्टार्ट हो गई गाड़ी, बिल्कुल ओके हो गई है। और बंद करना भाई ज़रा। अब एक बार और दिखाता हूँ आपको। सेल्फ मारते समय पहले आवाज़ आती थी हमारी, भाई सेल्फ आवाज़ आ रही थी दोस्तों। इसमें सेल्फ मारने में घो घो की आवाज़ आ रही थी, अब फाइनली नहीं आ रही है। तो बिल्कुल ओके हो गई हमारी इस गाड़ी को। भाई की भैया से भी बात कराते हैं, भैया को कैसा लगा हमारा काम। तो हम स्टार्ट करते हैं गाड़ी। तो गाइस आपका भाई का काम बहुत अच्छा लगा मेरे को, मैं इससे बहुत ज़्यादा सहमत हुआ हूँ। बाकी मैं जितनी भी जगह गया तो सबने ये बोला कि 2000 रुपये की मोटर है, पूरी मोटर डलेगी। पर फाइनली गाइस यहाँ आने के बाद उस्ताद जी के पास ऐसा नहीं हुआ कि मोटर दूसरी डलेगी। इन्होंने उसी मोटर को सर्विस करके बढ़िया कर दिया और मेरे पैसे बचा लिए। तो गाइस मेरी तरफ से इनको एक थम्स अप तो बनती है। भाई दोस्तों कस्टमर को संतुष्टि हो गई। हमें वीडियो बनाने का अधिकतर मकसद यही होता है कि आपको सबको जानकारी दी जाए। तो भाई इस वीडियो हमारी अच्छी लगे तो लाइक करिए, पहली बार आए तो सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।